आज हम लोग बिम्स्टेक कंट्रीज़ और बिम्स्टेक के बारे में जानेंगे। करंट अफेयर्स के रिस्पेक्ट में देखा जाए तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि आज ही ये न्यूज़ आई है कि 30 मई को जो मोदी जी हमारे नए प्रधानमंत्री बनने के लिए फिर से जो शपथ लेंगे, उसमें इन कंट्रीज़ को इनवाइट किया गया है कि कि वो शपथ शपथ ग्रहण समारोह में शामिल हों। तो आइए हम बात करते हैं आगे कि ये क्या है बिम्स्टेक समिट और बिम्स्टेक कंट्रीज़ क्या है और ये क्यों बनाई गई है, कौन कौन सी कंट्रीज़ इसमें हैं और इसको बनाने का मेन मोटो था वो क्या था। सबसे पहले देखते हैं क्या है फुल फॉर्म बिम्स्टेक का। तो बिम्स्टेक का फुल फॉर्म है द बे ऑफ बंगाल इनिशिएटिव फॉर मल्टी सेक्टरल टेक्निकल एंड इकोनॉमिक कॉरपोरेशन। ठीक है, तो ये बेसिकली ये जो बे ऑफ बंगाल है उसके आसपास की जितनी कंट्रीज़ हैं, या यूँ कह लें जो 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 सारी कंट्रीज़ बे ऑफ बंगाल को शेयर करती हैं, उनका ये समूह है एक तरह से। और ये टेक्निकल और इकोनॉमिक जो भी चीज़ें बे ऑफ बंगाल पे डिपेंड करती हैं, उन चीज़ों के लिए ये समिट बनाई गई है। ठीक है, आगे बढ़ें उससे पहले ये इम्पोर्टेंट फैक्ट नोट कर लीजिए। जो लास्ट टाइम बिमटेक की समिट हुई थी वो 30 और 31 अगस्त को 2018 में नेपाल में हुई थी, नेपाल के काठमांडू शहर में ये बिमटेक समिट हुई थी। और एक चीज़ और याद कर लें, ये बिमटेक समिट चौथी बिमटेक समिट थी जो कि 30 और 31 अगस्त 2018 को संपन्न हुई थी। तो व्हेन वाज बिमस्टेक स्टेब्लिश्ड, कब इसकी स्थापना हुई थी? तो डेट याद कर लें, 6 जून 1997 को इसकी बैंकॉक डिक्लेरेशन के तहत इसकी स्थापना हुई थी। और एक चीज़ और याद कर लें कि इसका जो हेडक्वार्टर है वो ढाका बांग्लादेश में है। याद करिएगा, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है कि इसका जो हेडक्वार्टर है, बिम्स्टेक का जो हेडक्वार्टर है वो बांग्लादेश में है, ढाका में, जो कि बांग्लादेश की राजधानी है। आगे बढ़ते हैं, कौन कौन सी 7 कंट्रीज़ इसकी मेंबर हैं बिम्स्टेक समिट की कौन कौन सी जो 7 कंट्रीज़ हैं जो इसकी मेंबर हैं। तो देखते हैं वो कौन कौन सी 7 कंट्री है। एक बात याद रहे, बे ऑफ बंगाल के पास की ही कंट्रीज़ जो हैं वो इसकी मेंबर होंगी। तो सबसे पहले देखते हैं बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, श्रीलंका और 2 साउथ ईस्ट एशिया की कंट्री है, म्यांमार एंड थाईलैंड। याद रखिएगा, 5 जो है वो साउथ एशिया की कंट्रीज़ हैं, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल एंड श्रीलंका, और 2 साउथ ईस्ट एशिया की कंट्रीज़ हैं, म्यांमार एंड थाईलैंड। एक एक्सेप्शन और इसमें, नेपाल जो कि इसका मेंबर है जबकि वो बे ऑफ बंगाल शेयर नहीं करता है, बट फिर भी वो बिम्स्टेक कंट्रीज़ या बिम्स्टेक समिट का मेंबर है। आगे बढ़ते हैं, व्हाट इज़ द प्राइम ऑब्जेक्टिव ऑफ बिम्स्टेक। ये जो बिम्स्टेक समिट की जो स्थापना हुई, ये इसका क्या मेन ऑब्जेक्टिव था, क्यों इसकी स्थापना की हुई, क्या क्या मोटो है, या ऐसा कौन सी एम है जिसको हम, या कौन सा गोल है जिसको अचीव करने के लिए इसकी स्थापना हुई है। तो देखते हैं इसमें क्या क्या है। तो बिम्स्टेक इज़ अ सेक्टर ड्रिवन कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन। इसमें मेन एक्चुअली 6 सेक्टर थे जिसके तहत या जिसके लिए इसकी स्थापना की गई थी। सबसे पहले था, स्टार्टिंग में 6 सेक्टर थे, जैसे कि ट्रेड था, जो भी ट्रेड होगा बे ऑफ बंगाल से रिलेटेड, या वो जो रूट यूज़ किया जाएगा या इससे रिलेटेड जो भी था, ट्रेड, टेक्नोलॉजी, एनर्जी, ट्रांसपोर्ट, टूरिज़्म एंड फिशर्स। मतलब जो भी फिशर्स और जो भी फिशिंग से रिलेटेड सेक्टर होंगे वो सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड थी। बाद में लेट 1997 में 9 और सेक्टर्स को इसमें ऐड किया गया, जो कि थे एग्रीकल्चर, पब्लिक हेल्थ, पावर्टी एलिवेशन, काउंटर टेररिज्म, इन्वायरमेंट, कल्चर, पीपल टू पीपल कांटेक्ट एंड क्लाइमेट चेंज। ये 2008 में इन सारी चीज़ों को ऐड किया गया। तो टोटल आज की डेट में 15 ऐसे सेक्टर हैं जिसमें बिमटेक में इंक्लूड हो गए हैं। एक चीज़ और आगे बढ़ने से पहले
देख लेते हैं कि जो 2018 में काठमांडू नेपाल में चौथी समिट हुई थी, उसका थीम क्या था। तो उसका थीम था टुवर्ड्स अ पीसफुल, प्रॉस्पेरस एंड सस्टेनेबल बे ऑफ बंगाल रीजन। ठीक है, उसका थीम था टुवर्ड्स अ पीसफुल, प्रॉस्परस एंड सस्टेनेबल बे ऑफ बंगाल रीजन। इस थीम से ही हमारे बहुत सारी चीज़ें बिमटेक के लिए क्लियर हो जाएंगी, तो ये थीम याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और हमारी कंट्री की तरफ से प्रधानमंत्री हमारे नरेंद्र मोदी इस समिट में गए थे, इस समिट को ज्वाइन किया था। तो बिम्स्टेक समिट से रिलेटेड ये थी सारी जानकारियाँ। आशा करता हूँ आपको पसंद आई होगी। लाइक, शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। और ये जितना आप हमें लाइक और शेयर करेंगे उतनी हम प्रेरित होंगे आगे एक और भी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म